मायू की तबीयत ठीक नहीं है आज। क्या हुआ मायू को? हम्म हम्म आज ठीक नहीं बेटा की तबीयत। आज खाना भी नहीं खाया बेटा ने। क्यों नहीं खाया खाना? हाँ, कल मम्मा ने डांटा था। हाँ, खाना खाएगा। खाना खा लो बेटा, सुबह से कुछ नहीं खाया तूने। मेरा मायो आज बीमार।